तो गाइस फिर से आप लोगों का स्वागत है एक नई वीडियो में। यह मेरे पास हीरो कंपनी का देखिए पैशन प्रो है, चाहे आपके पास हीरो का स्प्लेंडर है, पैशन प्रो है, एचएफ डिलक्स है, सिटी डिलक्स है, इनसे कोई भी डिफरेंट नहीं है। बट जिस बाइक में इस तरह का पट इंजन लगा हुआ है हीरो का, कोई भी बाइक स्प्लेंडर, एचएफ डिलक्स, सिटी डिलक्स, इनसे कोई डिफरेंट नहीं है। लेकिन इस बाइक में आपको एक इंजन से साउंड आ रहा है, सनसनाहट का काफी ज्यादा साउंड आ रहा है। थोड़ा आप लोग हम साउंड भी सुनाएंगे, साउंड को कैसे रिमूव करना है, कैसे ये साउंड बंद होगा, क्या आप लोग को बाइक में भी ऐसा इंजन से सनसनाहट का साउंड आ रहा है। तो उसके लिए क्या करते हैं, काफी मैकेनिक भाई लोग बोलते हैं कि टाइमिंग चेन किट रिप्लेस करना पड़ेगा। बट इस बाइक में टाइमिंग चेन से बिल्कुल भी साउंड नहीं आ रहा है। तब आप लोग को थोड़ा हम साउंड सुना रहे हैं, साउंड किस तरह का आ रहा है। इस साउंड पे मुझे काफी ज्यादा कमेंट भी आया था। तो सबसे पहले बात करते कि अभी इंजन स्टार्ट है, आपको साउंड सुना रहे हैं। तो बाइक को हम बंद कर दिए, फिर से स्टार्ट करके आपको हम साउंड सुना रहे थे। तो फ्रेंड्स अभी देख ले, इंजन से एक सनसनाहट का साउंड है। सनसनाहट का जो मेन साउंड आता है वो जो टाइमिंग चेन के बीचों बीच लगा रहता है, इस तरह का एक बड़ा वाला रोलर गाइड। जी हाँ फ्रेंड्स, आपने सही सुना, टाइमिंग चेन के बीचों बीच लगा रहता है, जो कि ब्लॉक में यहाँ पे रोलर गाइड लगा इस तरह से लगाएगा। ऊपर से और नीचे से टाइमिंग चेन चलता है, बीच में इस तरह से लगा होगा, जो कि इस बोल्ट पर टाइट है। तो ठंड के मौसम में क्या होता है, यह ऑटोमेटिक भी यहाँ चलते चलते जब इंजन हमारा गर्म हो जाता है तो उस टाइम कहते हैं टाइमिंग चेन को जो रोलर गाइड जो बराबर ये हार्ड हो जाता है, जिसके लेकर देखिए ये इस तरह से मूव नहीं करता, काफी हार्ड हो जाता है। तो यही हार्ड होने की वजह से रोलर गेट से सनसनाहट का काफी साउंड आ रहा है। इस साउंड को पता कैसे करेंगे, तो उस टाइम आपको 10 mm का टी रिंच ले लेना है और ये ब्लॉक में जो लगा 10 mm बोल्ट, इस बोल्ट को ढीला करना। देखिए देखिए ढीला किया, साउंड रिमूव हो गया। और आप नजदीक से सुना रहे हैं। तो फ्रेंड्स आप देख लीजिए, जैसे ढीला करते हैं इस बोल्ट को तो साउंड रिमूव हो जाता है, जैसे टाइट कर देते हैं साउंड आने लगता है। तो उस टाइम आपको क्या करना है, टाइमिंग चेन रिप्लेस नहीं करना है। आप हो सके तो इस रोलर गाइड को रिप्लेस कर दीजिए, प्रॉब्लम सॉर्ट आउट हो जाएगा। अगर आप लोग इस रोलर गाइड को नहीं भी रिप्लेस करना चाहते, थोड़ा ही साउंड है तो इससे कोई नुकसान नहीं होगा आपके बाइक में। जहाँ तक थोड़ा इंजन से सनसनाहट का साउंड आएगा, इससे आपको कोई भी नुकसान नहीं होगा। यह हार्ड होने की वजह से साउंड आ जाता है। इसी तरह से और भी नॉलेजेबल कंटेंट पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए, ताकि आने वाले लेटेस्ट वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंचे। अगर आपको बाइक में कोई प्रॉब्लम है तो आप हमसे कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। तब तक के लिए इतना ही, मिलते हैं फिर से हम आप लोगों के साथ नेक्स्ट वीडियो में। थैंक यू सो मच, वेलकम, जय हिंद।